नमस्ते, मेरा नाम राजा कनौजिया है और आप मेरे यूट्यूब चैनल M12 जीके देख रहे हैं। आप सब दर्शकों का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आप सब के बीच जो भी दिव्यांग छात्र हैं, छात्राएं हैं, जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, किसी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं और वह टाइपिंग नहीं कर पाते हैं, हाथ से डिसेबल है, हाथ उनका अच्छा से काम नहीं करता है और वो विकलांग हैं और बहुत ऐसे फॉर्म आते हैं जिसमें टाइपिंग मांगा जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि आपके लिए टाइपिंग छूट है। आप केवल एग्ज़ाम क्वालिफाई कर ले और आपका जो है सो सिलेक्शन हो जाएगा केवल एग्ज़ाम बेस पर। जैसे कि एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। देखिए, जैसे कि SSC MTS का जो फॉर्म आता है जिसमें LDC, मान लीजिए LDC का जो फॉर्म आता है तो उसमें पहले एग्ज़ाम होता है, उसके बाद आपका टाइपिंग होता है, उसके बाद डिस्क्रिप्शन होता है। माने 3 चरण होते हैं और वो आगे पीछे भी हो सकते हैं, आप देख लीजिएगा। तो आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिए, डिस्क्रिप्शन का भी क्वालिफाई कर लिए और टाइपिंग आपसे नहीं लिया जाएगा। क्यों नहीं लिया जाएगा टाइपिंग? क्योंकि आप टाइपिंग छूट का प्रमाण पत्र बनता है, जो डॉक्टर बनाता है वो डॉक्टर से बनवाकर आपको वेबसाइट पर डालना होता है। उसके लिए ऑप्शन आता है। जैसे ही आप देखिएगा, ये सब क्वालिफाई कर लीजिएगा तो टाइपिंग के पहले आप वो ऑप्शन देता है कि आप जो है सो अपना सर्टिफिकेट बनवाकर उसके वेबसाइट पर अपलोड कर दें, ताकि आपका जो है सो टाइपिंग का परीक्षण रोक दिया जाए, आपका टाइपिंग नहीं लिया जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि सभी विकलांगों का टाइपिंग रोक दिया जाएगा, चाहे सभी दिव्यांगों का, विकलांगों का टाइपिंग नहीं लिया जाएगा, ऐसा नहीं है। सिर्फ उन्हीं विकलांगों का टाइपिंग नहीं लिया जाएगा जो हाथ से विकलांग हैं, यानी हाथ उनका कटा हुआ है या उंगली काम नहीं करता है, उंगली में भार नहीं है, उंगली में तनाव नहीं, उंगली मजबूत नहीं है, ताकत नहीं आ रही है, या उनका उंगली मुड़ा हुआ है, या दोनों हाथ नहीं है, या एक हाथ नहीं है, और जो है सो देख नहीं पाते हैं, तो उनका भी टाइपिंग नहीं होता। इन लोगों का टाइपिंग छूट है। आप निफिकर कोई भी एग्ज़ाम है उसमें टाइपिंग है तो आप फॉर्म भर लीजिए और केवल एग्ज़ाम बेस पर, केवल आप एग्ज़ाम निकालिए, क्वालिफाई कर लीजिए, आपका नौकरी हो जाएगा। यह सरकार की, सेंट्रल गवर्नमेंट की निर्देश है, इसका लेटर भी है, बशर्ते हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का निर्देश भी है कि वैसे दिव्यांग को टाइपिंग टेस्ट नहीं लेना है। जैसे कि रेलवे में है, और जो पैर से दिव्यांग हैं और किसी अन्य विभाग से, अन्य अंग से दिव्यांग है तो उनको टाइपिंग देना ही होगा। लेकिन हाथ से दिव्यांग है, आँख से दिव्यांग है तो आपको टाइपिंग देने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपका टाइपिंग छूट है। लेकिन बशर्ते कब छूट होगा? आप अपने नज़दीकी जहाँ से आप सर्टिफिकेट बनवाए हैं वहाँ से किसी और डॉक्टर से, माने उसी अस्पताल से आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए सर्टिफिकेट बनता है कि आप सक्षम है टाइपिंग करने में या नहीं है, तो वो सर्टिफिकेट आपको बनवाना पड़ेगा। या आप बनवा लिए हैं तो अच्छी बात है, आपको दिखाना होगा, उस टाइम बताना होगा कि मेरा सर्टिफिकेट बना है, मैं टाइपिंग करने में अक्षम हूँ, मैं सक्षम नहीं हूँ, इसलिए मेरा टाइपिंग माफ़ कर देता, आपका टाइपिंग माफ़ हो जाएगा। तो यह छोटी सी अपडेट थी सभी दिव्यांग भाई बंधुओं के लिए जो कंपटीशन की तैयारी करते हैं, किसी नौकरी की तैयारी करते हैं। तो मैं बता दिया हूँ आप सबको। उम्मीद करता हूँ कि यह बात आपको समझ में आ गया होगा। जय हिंद, जय भारत, जय दिव्यांग।